हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं बनाने जा रही हूँ आज कांदा भाजी, जो कि मुंबई में बोलते हैं कांदा भाजी और हमारे यहाँ बोलते हैं प्याज के पकोड़े। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 3 प्याज ली हुई हैं बड़ी बड़ी, और इनको मैंने अच्छे से धो लिया है। और ये हरी मिर्च ली हुई, इनको भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ पे मैंने लाल मिर्च ली हुई है, बेसन लिया हुआ है, हरा धनिया लिया हुआ है, और यहाँ पे धनिया, हल्दी, हींग और जीरा मैंने इसके अंदर जो यूज करना है, ये सभी सामग्री यहाँ पे ली हुई है। और मैं अब यहाँ सबसे पहले प्याज काटूंगी बिल्कुल बारीक बारीक। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है, और मैं यहाँ हमारी छत पे चूल्हा है, इस पर मैंने 2-3 वीडियो भी बना चुकी हूँ। और जैसे सर्दी का मौसम है तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं छत पे वीडियो बनाती हूँ हल्की हल्की धूप में बैठ के। और ये मैं हरी मिर्च काट रही हूँ, बारीक बारीक हरी मिर्च काटनी है। यहाँ पे मैं 4 हरी मिर्च काटूंगी। और मेरी प्याज और हरी मिर्च कट चुकी है। मैं इसके अंदर नमक डालूंगी। सबसे पहले हमें इसके अंदर नमक ही डालना है, ताकि जो प्याज होती है उसके अंदर का जो रस होता है वो इसमें आसानी से निकल जाए। और अब ये इसके अंदर में नमक को अच्छे से मिलाना है। जैसे कि हम आटा गूंथते हैं उस तरीके से हमें इसमें रगड़ना है। हमें इसे टाइट हाथों से रगड़ना है, ताकि जो प्याज का पानी है वो निकल जाए। ये देखिए हमारी प्याज ने पानी छोड़ दिया है। और अब मैं इसके अंदर हरी मिर्च डालूंगी। और अब मैं इसमें बेसन डालूंगी, जो कि 1 कटोरी लिया हुआ है, इसमें से मैं कम डालूंगी। और अब इसके अंदर मैं थोड़ी हल्दी मिलाऊंगी कलर के लिए, ताकि पकोड़े जो बनेंगे हमारे उनका कलर अच्छा है। मैं धनिया डालूंगी 1 चम्मच, और ये जीरा डालूंगी, और ये हींग है जो कि मैं इसके अंदर डाल चुकी हूँ। और इसको अच्छे से मिला लूँगी। अगर आप यहाँ पे हरी मिर्च ज़्यादा तीखी वाली ले रहे हैं तो आप लाल मिर्च मत डालें, लेकिन यहाँ पे मैंने नॉर्मल हरी मिर्च ली है, ज़्यादा तीखी नहीं है, तो मैं यहाँ पे लाल मिर्च डाल रही हूँ टेस्ट के अनुसार। ये हमारा कांदा भाजी के लिए तैयार हो चुका है। और अब मैं आग जलाती हूँ चूल्हे में। बहुत जाओ। ये अब हम इसमें तेल डालेंगे।
और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे हम। थोड़ी आंच तेज़ करेंगे। आंच थोड़ी तेज़ होने के बाद अपने आप थोड़ी स्लो हो जाती है, क्योंकि चूल्हे की आंच है और हमें स्लो आंच पे ही बनाने हैं। और ये हरा धनिया है, मैं हरा धनिया इसमें डाल रही हूँ। ये देखिए मैंने इसमें धनिया डाला था और मैं इसमें धनिया मिला चुकी हूँ। और ये हमारा तेल भी गर्म हो गया है और मैं थोड़ी स्लो आंच कर देती हूँ। और अब मैं इसमें एक एक करके छोड़ दूँगी। देखिए हमारी कांदा भाजी सीख गई है। हमारी कांदा भाजी बनके तैयार है और अब हम बना रहे हैं चाय। वैसे कांदा भाजी हम सॉस के साथ खाएंगे, लेकिन कुछ मेंबर हैं हमारी फैमिली में जो कि चाय के साथ अच्छी लगती है, इसलिए हम चाय भी बना रहे हैं साथ में। और मैं पत्ती डाल दी है, मैं इसमें अदरक और डालूँगी। और अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ और इसको अच्छे से खदकने दूँगी, पकने दूँगी। वैसे मैं दूध की ही चाय बना रही हूँ, हम पानी डाल के नहीं बना रहे हैं, क्योंकि दूध हमारे अभी भैंस नए दूध देने लगी है। और यहाँ पे जहाँ मैं हूँ वहाँ पे दूध में ही पत्ती लगाते हैं, उसी को चाय बोलते हैं, पानी डाल के नहीं पीते हैं। वैसे अच्छी भी लगती है दूध वाली चाय। ये हमारी चाय बन चुकी है और अब हम इसको उतार लेंगे, हम छान लेंगे। ये देखिए हमारी कांदा भाजी बनके तैयार है और चाय और सॉस के साथ। आपकी चॉइस है, आप चाय के साथ एंजॉय करना चाहते हैं या सॉस के साथ। तो हमारी ये रेसिपी अगर आपको बहुत पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें, अधिक से अधिक शेयर करें और अपना प्यार हमेशा ऐसे ही बनाए रखें। थैंक यू।